We are discussing about the significant figures. We have already discussed what is the significant figures. So again, I am repeating, what is the significant figures? It is the total number of digits in a number, including the last digit, which is uncertain. And we have discussed that all non-zero, suppose 5, 6, 7 is given, all non-zero digits are significant. So 5, 6, 7 is given, so how many significant is there? 3 significant is there. If 0 is present between 2 non-zero digit, अगर आपका कोई 0 है, कोई भी 2 non-zero के बीच में अगर आपका, जैसे suppose this one is given, 1007 is given, then these 0 are also significant. So how many significant? 1, 2, 3, 4. So there is the 4 significant figures is there. And if a number or स्टार्ट फ्रॉम जीरो, अगर कोई नंबर किसे शुरू हो रहा है, जीरो से शुरू हो रहा है, देन जीरो इज नॉन सिग्निफिकेंट, उसको हमें काउंट नहीं करना है. सपोज दिस वन इज गिवन, 002 इज गिवन. इफ ए नंबर स्टार्ट फ्रॉम जीरो, अगर आपका जीरो से शुरू हो रहा है, देन इट इज नॉट सिग्निफिकेंट, ये सिग्निफिकेंट नहीं है. सो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट इज देयर? वन सिग्निफिकेंट. सपोज 003 is given, 3 or 4, suppose if we are taking the another example, 0.00, because the number is starting from 0, so it is not significant. How many significant? 1 and 2, 2 significant is there. If a 0 is present after the decimal point, agar aapka 0 kahan present hai, decimal point ke baad aapka, at the end, suppose this one 0.50, at the end if 0 is there, after the decimal, decimal के बाद और end में अगर आपका zero है, then it is significant. ये आपका क्या होता है? Significant है. Then how many significant? 1 and 2 significant is there. Okay. Again, I am giving another 2.0. If it is given, again it is significant, because उससे zero से पहले क्या है आपका? ये it is non-zero digit है आपका. So this zero becomes significant. So how many significant? 1 and 2 significant is there. So you have to remember ki when the zero is non-significant. Kab aapka non-significant hoga? Jab agar koi aapka number ya digit kahan se shuru ho raha hai? Zero se shuru ho raha hai. Then it is non-significant. Ye sare ke sare kya hote hain? Non-significant hote hain aur usko hame count nahi karna hai. If the zero is present, if there is no decimal agar aapka nahi hai and zero is there, 1.50 and 0, then in this case these three zero may or may not be significant. To significant ho bhi sakte hain and nahi bhi ho sakte. Okay, so इस टाइप्स में कितने हो सकते हैं आपका? 1, 2, 3, 4 एंड 5 सिग्निफिकेंट भी हो सकते हैं, 4 भी हो सकते हैं, 3 भी हो सकते हैं. ओके, तो उसमें आपके क्या होंगे? देयर विल बी सम डिफरेंट ऑफ सिग्निफिकेंट. दिस टाइप्स ऑफ नंबर इफ इज देयर, देन वी रिप्रेजेंट बाय साइंटिफिक नोटेशन. अगर इस टाइप्स का आपका नंबर आता है, देन फर्स्टली रिप्रेजेंट इट बाय द साइंटिफिक नोटेशन. तो साइंटिफिक की तरह कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? n की पावर n, we represent n into 10 की पावर n. So what is the n? n, you have to remember, n आपका क्या है? Simple आपका क्या होगा? There will be one digit before decimal. Decimal से पहले एक digit आएगा and it will be non-zero. ये हमेशा क्या होगा? Non-zero होगा. तो decimal से पहले there will be one digit होगा and it is non-zero. ये ध्यान रखना है. तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? 1.5 into 10 की पावर 1, 2, 3, यहाँ पे मैंने किया तो इट मीन्स आपका 4 हो गया. और आइदर वी कैन रिप्रेजेंट 1.50 into 10 की पावर 4, 1.500 into 10 की पावर 4, 1.5000 into 10 की पावर 4. हम इसको इस तरह से इसको लिख सकते हैं. तो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट? 2 हो गए. इस केस में कितने हैं? 3 हो गए. इस केस में कितने हैं? 4 हो गए. और इस केस में कितने हो गए आपके? 5 सिग्निफिकेंट इज देयर. तो यू हैव टू रिमेंबर इट. ओके, नेक्स्ट आवर टॉपिक इज इफ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन इज गिवन, डिविजन इज गिवन, मल्टीप्लीकेशन इज गिवन, देन वी ओबे द सर्टेन रूल इज देयर. सो वी विल डू द कैलकुलेशन ऑफ सिग्निफिकेंट
इन एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन. ओके, तो नेक्स्ट वी विल डू कैलकुलेशन कैलकुलेशन ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स इन एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन. Addition and subtraction. So, firstly, I am writing the what is the rules. Then we will discuss all these. The result you have to remember. The result of the result of addition and subtraction should be the same number of decimal place as the term with least number of decimal places. So what is the, I am taking a simple example. Suppose we have to add example, then I will explain this one. Firstly, I am taking the example, then I will explain ki what is the significant figure in the case of addition and subtraction. I am taking example. Suppose we have to add 4.523 and 2.3 and 6.24. We have to add it. Okay, three numbers are given. How many significant? 1, 2, 3, 4. In this case, 4 significant. How many? 1, 2 significant. How many? 1, 2, 3 significant. Different significant is there. Now, what will be the result? And what will be the, how many there will be significant, firstly add it. तो इसको अपने add करेंगे, ये आपका क्या होगा, 3, 6, then आपका ये 10, 0.13, 13. So, the results come 13.06, but you have to remember, it is the actual sum. इट इज द एक्चुअल सम. बट यू हैव टू रिमेंबर वेन वी एड, जब आप एड करते हो तो ये क्या कहता है कि इन द केस ऑफ एडिशन सब्ट्रैक्शन द रिजल्ट शुड बी द सेम नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस एज इन टर्म विद लीस्ट नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस. यहां पे डेसिमल के बाद कितने हैं डिजिट, 1, 2, 3. यहां पे डेसिमल के बाद कितने डिजिट है, 1 डिजिट है. यहां पे डेसिमल के बाद 1 and 2 डिजिट है. तो ये आपका दिस रूल इज सेज दैट द रिजल्ट जो है वो क्या होना चाहिए, सेम नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस होना चाहिए. जो आपको गिवन नंबर है उसमें लिस्ट नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस है. यहां पे लिस्ट नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस कितना है, 1 है ये आपका, क्योंकि बिकॉज हेयर इज द 3 डेसिमल, आफ्टर डेसिमल देयर इज द 3 डिजिट. यहां पे आपको क्या है, 2 डिजिट. हेयर इज द 1 डिजिट इज देयर. तो रिजल्ट में भी क्या होना चाहिए, आफ्टर डेसिमल देयर शुड बी 1 डिजिट, एक डिजिट होना चाहिए. ओके, सो व्हाट विल बी अवर आंसर. तो इट मींस ये दोनों आपके इसमें फाइनल जो रिजल्ट है, रिपोर्टेड जो आपका सम है, रिपोर्टेड सम, तो रिपोर्टेड सम क्या होगा इसके अंदर आपका, इट विल बी 13.1. व्हाई इट्स कम 13.1, If we see, then there is 13.0. So our result should be 13.0. But because we have to remove these two, 6 and 3, because we have to significant up to 3 digit. हमें क्या करना है, 3 digit तक इसको क्या करना है, significant करना है. तो then we obey rule. हम उसको क्या करेंगे, एक rule obey करते हैं, that rule is known as rounding off. कौन सा, क्या rule कहते हैं इसको, राउंडिंग ऑफ रूल. ओके, तो यू हैव टू रिमेंबर कि अगर आपका इन द केस ऑफ एडिशन सब्ट्रैक्शन अगर आपका है तो रिजल्ट में उतने ही आफ्टर डेसिमल उतने ही डिजिट होने चाहिए जितने गिवन जो आपके नंबर है उसमें लीस्ट नंबर ऑफ डेसिमल पॉइंट हो.
ओके, तो व्हाट इज द राउंडिंग रूल, ये आपका क्या कहता है, देयर इज द सर्टेन रूल इज देयर, वी हैव टू राउंडिंग ऑफ अप टू थ्री डिजिट तक राउंडिंग ऑफ करना है। तो फिर ये आपका क्या कहता है, इफ द नेक्स्ट नंबर जहां तक आपको राउंडिंग ऑफ करना है, इफ द नेक्स्ट नंबर इज लेस देन 5, अगर आपका जो लास्ट जहां तक राउंडिंग ऑफ करने के बाद जो नेक्स्ट नंबर है, इफ इट इज लेस देन 5, अगर आपका ये 5 से कम है, देन देयर विल बी नो चेंज। सपोज आई एम टेकिंग दिस वन, 1.343 इज गिवन, ओके, ये आपका कोई एग्जाम्पल है, सपोज इट इज गिवन, और आपका इफ द क्वेश्चन कम्स कि इसको आपको यू हैव टू राउंडिंग ऑफ अप टू 3 डिजिट, हमें क्या करना है, 3 डिजिट तक इसको राउंडिंग ऑफ करना है, 3 कहाँ होंगे, 1, 2, 3, सो इसको क्या करना पड़ेगा, वी हैव टू रिमूव इट, तो हाउ वी कैन रिमूव इट, इफ इट इज लेस देन 5, अगर ये आपका 5 से कम है तो लीव इट, तो आंसर क्या हो जाएगा, 1.34 हो जाएगा। ओके, दिस इज द फर्स्ट रूल ऑफ राउंडिंग ऑफ, तो व्हाट इज आवर फर्स्ट रूल, आई एम राइटिंग, तो देयर विल बी द रूल ऑफ राउंडिंग ऑफ, द फर्स्ट रूल, इफ द डिजिट जस्ट नेक्स्ट टू द लास्ट डिजिट इज लेस देन फाइव, द लास्ट डिजिट इज taken as such, so there will be no change. Suppose I am taking another example, suppose it is given 7.3452 is there, okay, any number is given, and if the question comes ki write or rounding off up to the 4 significant figures, suppose hame kitne significant figures tak isko rounding off karna hai, up to 4, to 1, 2, 3, 4, so we have to remove this one. If it is less than 5, अगर आपके ये 5 से कम है, then there will be no change. So, what will be our answer? 7.345, because this number is less than 5. अगर आपका 5 से कम है, then leave it. उसको क्या करना है, आपने छोड़ दीजिए. Okay? तो our answer will be 7.345. Okay? The second rule is there. Second, it is the first rule. Second rule is there. If the digit just next to the last digit is more than 5, then आपने क्या करना है, we have to add 1, उसमें क्या कर देना है, एक add करके लिखना है, एक आप उसमें क्या कर देंगे, add कर देंगे, जब तक जहां तक आपको rounding off करना है, तो our second rule is, if the digit just next to the last digit is more than 5, if it is more than 5, then add 1, we have to add 1, suppose I am taking any example, 1.5466, okay, this number is given, and aapko kehta hai ki इसको हमें क्या करना है, राउंडिंग ऑफ करना है अप टू द 4 सिग्निफिकेंट फिगर, कहां तक, अप टू 4 सिग्निफिकेंट फिगर, वी हैव टू राउंडिंग ऑफ इट, तो 4 सिग्निफिकेंट कहां होंगे, 1, 2, 3, 4, सो दिस नंबर शुड बी रिमूव्ड, इफ दिस नंबर इज मोर देन 5, अगर आपका ये 5 से ज्यादा है, देन क्या करना है, वी हैव टू एड 1, किसमें, जो लास्ट वाला है, तो ये आपको क्या हो जाएगा, 1.547 will be there. आपका क्या हो जाएगा, 1.547. Okay? So, if it is greater than 5, अगर 5 से ज्यादा है, then आपको क्या करना है, we have to add 1, उसमें एक add कर देना है. Next one. Third rule is there. If
इफ द डिजिट जस्ट नेक्स्ट टू द लास्ट डिजिट इज 5, अगर आपका जो लास्ट वाला डिजिट है जो 5 ही है, देन व्हाट वी विल डू, देन वी ओबे द टू रूल्स. देन इफ ये आपका सपोज आई एम टेकिंग दिस वन 1.5465, ओके, एंड 1.5455. आई एम टेकिंग टू एग्जाम्पल. वी हैव टू राउंडिंग ऑफ अप टू 4 डिजिट. आपको राउंडिंग ऑफ कहाँ तक करना है? 4 सिग्निफिकेंट फिगर तक करना है. तो 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. हेयर 5 इज देयर, 5 इज देयर, बट डिफरेंस इज देयर. हेयर इज सम एंड इट इज ओड नंबर. 6 इज द सम नंबर एंड 5 इज द ओड नंबर. अगर आपका ये एग्जैक्ट क्या है 5 है और उससे पहले वाला, ओके, इफ इट इज सम, अगर ये आपका क्या है बेटे इवन नंबर, नॉट सम, इफ इट इज इवन नंबर देन देयर विल बी नो चेंज. अगर वो इवन नंबर में है तो आपने कोई चेंज नहीं करना है. एंड व्हाट विल बी आवर आंसर? 1.546. इफ इट इज ओड, अगर ये आपका ओड है, बिकॉज वी हैव टू राउंडिंग ऑफ अप टू द 4 सिग्निफिकेंट, 1, 2, 3, 4 तक करना है, नेक्स्ट वन इज द 5. इफ इट इज ओड नंबर, अगर ये आपका ओड नंबर है देन वी हैव टू एड 1. इसमें क्या कर देना है? एक एड कर देना है. तो हमारा आंसर क्या होगा? 1.546 विल बी द आंसर. यू हैव टू रिमेंबर इट. अगर आपका लास्ट जो डिजिट है, इफ इट इज 5, इफ इट इज इवन देन नो चेंज, इफ इट इज ओड देन एड 1. उसमें क्या करना है? आपने एड कर देना है. क्या? 1 एड कर देना है. तो आई एम राइटिंग दिस रूल. के व्हाट इज दिस रूल? इफ द डिजिट इज इक्वल टू 5, देन the last significant, then the last significant figure is left unchanged if it is even number and add one if it is odd number, okay, odd number अगर आपका होगा then we have to add 1. तो 3 रूल इज देयर. जहां तक आपको राउंडिंग ऑफ करना है, इफ इट इज लेस देन 5, उसे जो नेक्स्ट वाला जो नंबर है, अगर आपका लेस देन 5 है देन देयर विल बी नो चेंज. इफ इट इज मोर देन 5 देन एड 1. इफ इट इज एग्जैक्ट 5 देन इफ द प्रीवियस नंबर इज इवन नो चेंज. इफ द प्रीवियस नंबर इज ओड देन एड 1. आई एम टेकिंग सम एग्जाम्पल देन वी विल सॉल्व इट. कि व्हाट विल बी द आंसर? सो I am taking some example. Suppose it is given, a number is given, 7.8965 is there, okay, we have to rounding off up to 4 significant figure, because here is the 5, 1, 2, 3, 4, 5 is there, but aapko in the exam, generally the question comes, ki rounding off up to the 4 significant, so we have to take the 4, 1, 2, 3, 4. 4 we have to take, so we have to rounding off, then we will obey the rounding off. The last digit is 5. What is our rule? If the last digit is 5, if the previous digit is even number, agar aapka previous wala even number hai, then kya hoga? There will be no change. So what will be the answer? 7896. I am taking another example. Suppose 78955. ओके, तो वी हैव टू राइट 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स. 4 लिखना है. इफ द लास्ट नंबर इज 5 एंड उससे प्रीवियस वाला क्या है? इट इज ओड नंबर. इफ इट इज ओड देन क्या करना है? वी हैव टू एड 1, एक एड कर देना है. 7896 विल बी द आंसर. आई एम टेकिंग अनदर एग्जांपल. 7.89 सपोज 4 2 इज देयर, ओके, 4
टू इज देयर, इफ वी हैव टू राउंडिंग ऑफ अप टू फोर सिग्निफिकेंट फिगर तक करना है तो 1, 2, 3, 4 यहां तक 4 हो गए, लास्ट डिजिट इज लेस देन 5, लास्ट वाला क्या है 5 से लेस है, तो नो चेंज, कोई चेंज नहीं आएगा, वही आंसर हो जाएगा 7.894। द लास्ट आंसर, लास्ट एग्जाम्पल 7.8967, इट इज गिवन, सपोज इट इज गिवन एंड वी हैव टू राउंडिंग ऑफ अप टू फोर सिग्निफिकेंट फिगर, 4 ये आपके आगे, सो वी हैव टू रिमूव दिस वन इफ इट इज मोर देन 5, अगर ये आपका 5 से ज्यादा है देन क्या करना है, वी हैव टू एड 1, हमें क्या ऐड करना है 7.8976 में क्या कर देना है, 1 ऐड कर देना है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। नाउ कम ऑन द प्रीवियस क्वेश्चन, इन द प्रीवियस क्वेश्चन वी हैव एडेड दिस वन 5, 2, 3 देन 2.3 देन 6.24, आवर आंसर, एक्चुअल आंसर वाज 13.063, ओके, हमारा आंसर क्या था, दिस वाज द आवर आंसर, एक्चुअल आंसर, एक्चुअल सम वाज दिस वन। नाउ व्हाट इज द रूल, रूल क्या कहता है, रूल कहता है कि अगर आप इन द केस ऑफ एडिशन सब्ट्रैक्शन, एडिशनल सब्ट्रैक्शन के अंदर द फाइनल रिजल्ट शुड बी रिपोर्टेड एज द सेम डेसिमल पॉइंट एज इट इज प्रेजेंट इन द लीस्ट नंबर ऑफ डेसिमल पॉइंट, जो भी आपको ये जिसका भी सम करना है जिसमें डेसिमल के बाद लिस्ट डिजिट है वही रिजल्ट क्या होना चाहिए, आपका फाइनल रिजल्ट में होना चाहिए। यहाँ डेसिमल के बाद कितने हैं आपके, 3 डिजिट हैं, इधर डेसिमल के बाद 2 डिजिट, यहाँ डेसिमल के बाद क्या है आपका, देयर इज 1 डिजिट, 1 डिजिट है, तो हमारा जो फाइनल रिजल्ट होगा उसमें भी क्या होना चाहिए, देयर शुड बी आफ्टर डेसिमल देयर शुड बी 1 डिजिट, डेसिमल के बाद क्या होना चाहिए, 1 ही डिजिट होना चाहिए, तो इट मीन्स डेसिमल के बाद 1 डिजिट ये है आपका 0, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको रिमूव करना पड़ेगा, ओके, इसका कोई मीनिंग नहीं है, वी विल सी ओनली द नेक्स्ट, जहां तक आपको राउंडिंग ऑफ करना है उससे नेक्स्ट वाला क्या है, इट इज 6 मीन्स आपका क्या है, इट इज मोर देन 5, ये आपका क्या है, मोर देन 5, देन आपने क्या करना है, व्हाट इज अवर रूल ऑफ राउंडिंग ऑफ, कि वी हैव टू ऐड 1, 1 आप इसमें ऐड कर देना है, तो रिपोर्टेड रिजल्ट क्या हो गया आपका, 0 में 1 ऐड किया क्या बना 13.1 इज अवर आंसर, तो यू हैव टू रिमेंबर दिस वन, दिस इज द रूल ऑफ एडिशन सब्ट्रैक्शन। आई एम टेकिंग द अनदर एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं इसको, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड इजिली, I am taking the another example, likewise this one, this example is given to you, 7.621, 6.243, 1.020, this is given, we have to add it, हमें क्या करना है, इसका add करना है, suppose the answer comes 14.884, now if we see, this is the actual sum, एक्चुअल सम है आपका ये, ओके, नाउ आफ्टर द डेसिमल हाउ मेनी डिजिट इज देयर, 3, यहाँ पे कितने हैं 3, यहाँ पे भी कितने हैं 3, सो द फाइनल रिजल्ट में क्या होना चाहिए, आफ्टर डेसिमल पॉइंट देयर विल बी 3 डिजिट्स होने चाहिए, है, तो इसका रिपोर्टेड सम क्या होगा, इट विल बी द सेम 14.88884, आपका कितना हो जाएगा, वही सेम आपका, बिकॉज आफ्टर द डेसिमल पॉइंट All the numbers have 3 digit. Decimal के बाद कितने हैं 3. So the final result में भी क्या होने चाहिए 3 होने चाहिए. Now I'm taking the another example that is very important. You have to remember very important. I'm taking 154.2, 6.1 and 23 is given. Suppose it is given. यहाँ पे क्या है? After decimal 2 है. After decimal 1 है. Here is no decimal is there. एग्जैक्ट नंबर है आपका ये क्या है, दिस इज द एग्जैक्ट नंबर, इफ वी एड देन आपका द आंसर विल बी 3, दिस वन इज 3, देन 8 and 1, नाउ व्हाट विल बी अवर फाइनल, इट इज द एक्चुअल सम, ये आपका क्या है, एक्चुअल सम है, ओके, नाउ व्हाट विल बी द फाइनल आंसर, रिपोर्टेड सम क्या होगा, देन इन दिस केस आपने ध्यान में रखना है, अगर आपका एग्जैक्ट नंबर इज देयर ड्यूरिंग While adding various number, अगर उसमें क्या आता है, एक exact number आ जाता है,
तो जो आपका रिपोर्टेड सम होता है वो भी क्या होना चाहिए, एग्जैक्ट नंबर ही होना चाहिए। तो इसका रिपोर्टेड सम क्या हो जाएगा, रिपोर्टेड सम विल बी 183, आपका क्या होगा 183, अगर इफ देयर इज एग्जैक्ट नंबर, अगर उसमें एग्जैक्ट नंबर है देन द रिपोर्टेड सम भी क्या होना चाहिए, इट शुड बी एग्जैक्ट नंबर। सो लीव दिस वन बिकॉज इट इज 0.3 लेस देन 5, अगर ये आपका 5 से ज़्यादा होता देन क्या करते, वी एड वन, उसमें क्या कर देते हम एड वन कर देते। दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ एडिशन। नाउ आई एम टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ सब्ट्रैक्शन, एक एग्जाम्पल हम ले रहे हैं किसका, सब्ट्रैक्शन का ले रहे हैं, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड क्लियरली। सपोज दिस वन इज गिवन 18.4215 देन 6.01, वी हैव टू सब्ट्रैक्ट इट। ओके, तो एक्चुअल डिफरेंस क्या हुआ, एक्चुअल डिफरेंस व्हाट विल बी द डिफरेंस, सब्ट्रैक्ट इट, तो इट्स कम 12.4115। ओके, व्हाट इज द एक्चुअल डिफरेंस इज देयर, व्हेन वी सब्ट्रैक्ट इट देन दिस आंसर विल कम। तो आफ्टर डेसिमल हाउ मेनी डिजिट, 1, 2, 3, 4, आफ्टर डेसिमल हाउ मेनी डिजिट, 1, 2। तो अकॉर्डिंग टू दिस रूल इन द एडिशन सब्ट्रैक्शन फाइनल रिजल्ट में उतने ही आफ्टर डेसिमल उतने डिजिट होने चाहिए जितने आपके लिस्ट नंबर ऑफ डिजिट्स आर देयर। तो हाउ मेनी लिस्ट, हेयर इज द 4, हेयर इज द 2, सो द इन द फाइनल रिजल्ट कितने डिजिट होने चाहिए, आफ्टर डेसिमल 2 डिजिट होने चाहिए। ओके, सो राउंडिंग ऑफ, देन वी ओबे द कौन सा रूल हम लगाएंगे, अप्लाई करेंगे, वी विल अप्लाई द राउंडिंग ऑफ रूल्स। सो व्हाट विल बी द रिपोर्टेड डिफरेंस, That will be our real answer, reported difference. So after that decimal there is a 2 digit, यहाँ पर भी कितने होने चाहिए 2 digit, यहाँ तक ये आपका, इसको क्या करना है, we have to rounding off rule because it is less than 5, 5 से कम है then no change. तो what will be our exact answer, 12.41 is the exact answer. Now I am taking the another example. That is, so this one is given 29.25 and we have to subtract 12.0234. Suppose we have to subtract it. हमें क्या करना है, इसको subtract करना है. I am writing the answer. Okay? तो ये आपका actual difference हो गया. Actual difference. What is the actual difference? It's come 17.2266. Okay? 17.226. Now देखिए. After the decimal, how many digit? 1 and 2 digit. Okay. After the decimal, how many digit? 1, 2, 3, 4. But in we know that. So after the decimal, कितने points होने चाहिए? जो least number में. List number में कितने है? 2 digit है. तो reported जो आपका है. Reported difference. What will be our reported difference? वो भी क्या होगा? Decimal के बाद 2 digit तक ही होना चाहिए. तो ये decimal, ये आपका. देन हम कौन सा रूल अप्लाई करेंगे, वी विल अप्लाई द राउंडिंग ऑफ रूल। राउंडिंग ऑफ में क्या है, ये आपका नेक्स्ट देखना है। ओके, जस्ट नेक्स्ट तो क्या है आपका 6 मीन्स मोर देन 5, तो क्या करेंगे, एक ऐड कर देंगे किसमें, इसके अंदर। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 17.23 हो जाएगा। कितने सिग्निफिकेंट है इसमें, कितने हैं, 1, 2, 3, 4, हाउ मेनी सिग्निफिकेंट, 4 सिग्निफिकेंट है। इसमें कितने सिग्निफिकेंट है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 सिग्निफिकेंट है। इसमें कितने, 1, 2, 3, 4 सिग्निफिकेंट है। क्लियर हो गया, तो इट इज ऑल अबाउट आवर रूल्स ऑफ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। क्लियर हो गया, ओके, नेक्स्ट डे वी विल डिस्कस अबाउट द रूल्स ऑफ डिविजन एंड मल्टीप्लीकेशन। ओके।